नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त। स्वागत करता हूं आप सभी का टेक्निकल स्किल स्मार्ट में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को बताने वाले फनी मीम साउंड क्लिप किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि अगर आप यूट्यूब पे वीडियोस बनाते हैं, फनी वीडियो या फिर अदर कैटेगरी के वीडियो, तो आपको सभी को साउंड इफेक्ट की जरूरत पड़ती होगी। तो आज के इस वीडियो में सारा कुछ आपको बताने वाले किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी मोबाइल फोन से। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों ले चलते हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको दो तरीके बताने वाले हैं, सिंपल तरीके से किस तरीके से फनी के लिए साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना है। तो चलिए पहला तरीका जान लेते हैं, इसके बाद आपको दूसरा तरीका भी बता देंगे। तो वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। आप वीडियो बीच में छोड़कर हमें कमेंट करते हैं भाई ये डाउनलोड नहीं हो रहा है, कुछ इस प्रकार से आप कमेंट करते हैं, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक वॉच कर दीजिएगा दोस्तों। तो चलिए हमें करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अपने मोबाइल फोन पे गूगल क्रोम को ओपन कर लेते हैं। गूगल क्रोम को ओपन करके यहाँ पर सर्च बार में जाकर हमें यूट्यूब को टाइप कर लेना है। यूट्यूब को टाइप करके सिंपली यहाँ पर सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च कर देंगे आपका यहाँ पर यूट्यूब ओपन हो जाएगा। कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यूट्यूब यहाँ पर ओपन तो दोस्तों यहाँ पर यूट्यूब हमारा ओपन हो जाएगा। इसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें 3 डॉट का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर देख रहे हैं 3 बिंदु का, तो इसी पे हमें क्लिक करना है। तो चलिए क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डेस्कटॉप साइट सेलेक्ट करना है। डेस्कटॉप साइट आपको यहाँ पर मिल जाता है। डेस्कटॉप साइट का मतलब ये होता है दोस्तों कि आपकी जो ये यूट्यूब साइट खुली है, जिस तरीके से पीसी और लैपटॉप में ओपन होती है, जो पीसी और लैपटॉप में सारा काम कर सकते हैं, उस तरीके से हम मोबाइल फोन में इसे सेलेक्ट करके कर सकते हैं। तो सिंपली इसी पे क्लिक करके हमें सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम कट कर देते हैं, यहाँ पर चलते हैं डेस्कटॉप साइट पे, यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। कुछ इस प्रकार से डेस्कटॉप साइट को सेलेक्ट कर लेंगे। आपको यहाँ पर यूट्यूब देख रहे हैं, छोटे छोटे आइकन में दिख जाएगा, जैसे लैपटॉप और पीसी में ओपन होता है, कुछ इस प्रकार से आपके मोबाइल फोन में ओपन हो जाएगा ये साइट। इसके बाद आपको सिंपल तरीके से यूट्यूब प्रोफाइल, अपना प्रोफाइल देखना है कि प्रोफाइल पे क्लिक करना है हमें। यहाँ पर आपको प्रोफाइल का अगर नहीं पता है तो आपको बता देते हैं। यहाँ पर ऊपर में आपको प्रोफाइल बेल आइकन के बगल में प्रोफाइल का आइकन दिख जाता है। तो सिंपली आपको उसी पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे आप सिंपल तरीके से आपको यूट्यूब चैनल मिल जाता है। इसके बाद 3rd नंबर पे आपको, 2nd नंबर परचेज एंड मेंबरशिप, इसके बाद 3rd नंबर पे यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन। तो इसी पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे हमारा नेक्स्ट स्टेप कुछ इस प्रकार से चैनल डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो हम चैनल डैशबोर्ड ओपन होने देते हैं। चैनल डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा दोस्तों। आप जो वीडियो आपकी लेटेस्ट परफॉर्म कर रही होगी सारा कुछ यहाँ पर शो हो जाएगा। इसके बाद आपको करना क्या है, आपको सिंपली यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर जूम करेंगे इस साइड तो आपको ढेर सारे लोगो मिल जाएंगे। एक लोगो आपको मिल जाएगा, यहाँ नीचे देख रहे हैं कि आपको एक लोगो मिल जाता है म्यूजिक का। आप ध्यान से देख लें, यहाँ पर जूम करके हम आपको दिखा देते हैं और थोड़ा हाईलाइट कर देते हैं इसे। यहाँ पर आप देख लेंगे म्यूजिक का लोगो मिल जाता है। तो इसी लोगो पर आपको क्लिक करना है, आपको ध्यान देना है। इसी लोगो पर क्लिक करेंगे। ऑडियो लाइब्रेरी इसे कहते हैं हम, यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी है। इसमें आपको नो कॉपीराइट इफेक्ट म्यूजिक मिल जाते हैं, जो कि आप अपने म्यूजिक को ब्लॉग वीडियो में या फिर किसी भी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं फ्री म्यूजिक, यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर देख रहे हैं फ्री म्यूजिक का। इसके बाद यहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट और इसके बाद स्टैंडर्ड का। तो सिंपली हम साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे। तो यहाँ पर साउंड इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आ गए हैं। अब आपको साउंड इफेक्ट यहाँ आपको मिल जाएगा। अब आपको ड्यूरेशन पे क्लिक करना है। ड्यूरेशन पे क्लिक करेंगे, पहले ड्यूरेशन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको ड्यूरेशन जो 1 सेकेंड का होता है, पहले आपको यहाँ पर ड्यूरेशन लिखा हुआ दिख जाएगा। वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, इसलिए अगर आपको समझ नहीं आ रहा तो वीडियो को थोड़ा आगे पीछे करके देखेंगे तो आप सभी को समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देख रहे हैं साउंड इफेक्ट दिखा और उसके बाद ड्यूरेशन। तो आपको सिंपली एक बार ड्यूरेशन पे क्लिक करेंगे तो जो 3 मिनट का ड्यूरेशन वाला साउंड इफेक्ट आता है वो 1-1 सेकेंड का आ जाएगा। और यहाँ आप चाहे तो यहाँ पर देख रहे हैं सर्च करने का ऑप्शन मिल जाता है, आपको हाईलाइट कर देते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं सर्च करने का ऑप्शन इस पे जो चाहें वो म्यूजिक को सर्च कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर जो म्यूजिक आ रहे हैं उसे डाउनलोड करने के लिए यहाँ पहले हम ओपन करके देख लेंगे ये म्यूजिक किस प्रकार की है, सुनकर जान लेंगे कि कौन कौन से म्यूजिक। ऑटोमेटिक ये म्यूजिक चलती रहती है जब तक आप इसे बंद नहीं करते, यहाँ पर कट नहीं करते, पॉज ना करते। इसके बाद डाउनलोड करने के लिए ऑप्शन यहाँ आपको मिल जाता है। नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको एक कैटेगरी का ऑप्शन मिल जाता है। कैटेगरी पे क्लिक करेंगे तो कैटेगरी जिस प्रकार से आप चाहते हैं, जो कॉमेडी वीडियो या फिर जो वीडियो चाहते हैं वो आपको मिल जाएगी। सिंपली आप कैटेगरी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी कैटेगरी खुलकर आ जाएगी। सिंपल तरीके से जो भी वीडियो आपको चाहिए, जो भी म्यूजिक चाहिए उस प्रकार से, जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए उस प्रकार से ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं कि आपका कब ऐड हुआ है, सारा कुछ यहाँ पर शो हो जाता है। तो सिंपली कुछ इस प्रकार से आपको डाउनलोड करना है। पहले ओपन कर लेना है, मतलब उस पर क्लिक करना है जिससे डाउनलोड करना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं डाउनलोड का ऑप्शन, इस पर क्लिक कर देंगे, आपका डाउनलोड होने लगेगा।
कुछ इसी प्रकार से आप इसमें ढेर सारे फनी क्लिप को डाउनलोड कर सकते हैं साउंड इफेक्ट के आसान तरीके से। इसके बाद दूसरा तरीका चलिए आपको बता देते हैं। ये सबसे आसान तरीका, आपको यूट्यूब पे जाना है, एक चैनल को सर्च करना है। यहाँ पर देख रहे हैं फ्री साउंड इफेक्ट के नाम से, इस चैनल को हम आपको दिखा देते हैं। हो सकेगा तो इसका हम लिंक भी आपको प्रोवाइड कर देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जिसके 48 मतलब 50,000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं। यहाँ पर देख रहे हैं फ्री साउंड इफेक्ट, कुछ इस प्रकार का आपका चैनल मिल जाएगा। इसमें आपको ढेर सारे साउंड इफेक्ट, करीब 500 साउंड इफेक्ट हैं, आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं। यहाँ पर देख रहे हैं एक प्लेलिस्ट है, इसमें ढेर सारे साउंड इफेक्ट हैं। आप जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए आप सिंपली उस पर क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद शेयर कर लीजिए। शेयर करके आपको डाउनलोड करना आता होगा बिटमैट या फिर ढेर सारे एप्लीकेशन है डाउनलोड करने के लिए। कुछ इसी प्रकार से आसान तरीके से आप फनी क्लिप साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप दोस्तों आप सभी को पता चल गया होगा किस तरीके से फनी मीम साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करते हैं। तो वीडियो आपको इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।